नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका फिर से हमारे टेक की चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे कीबोर्ड, जैसे हम किसी की टाइपिंग करते हैं, किसी के पास मैसेज वगैरह करते हैं, किसी के पास ईमेल भेजते हैं, तो जब कीबोर्ड पे टाइपिंग करते हैं तो साउंड आती है, तो हमें साउंड बंद कैसे करनी है, ऑफ कैसे करनी है, आज की वीडियो में दोस्तों हम ये जानेंगे। तो सबसे पहले आईफोन की सेटिंग्स में आ जाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको नोटिफिकेशन और साउंड्स हैप्पी नोटिफिकेशन आपके पास है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हेडफोन सेफ्टी और कुछ ऐसे इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे ही जैसे कि हमें क्या करना है, कीबोर्ड सेटिंग करनी है, तो कीबोर्ड फीडबैक, तो यहाँ पे क्या करेंगे, क्लिक लॉक साउंड कीबोर्ड फीडबैक, यहाँ पे क्लिक करेंगे साउंड पर। तो यहाँ पे दोस्तों ये देखो साउंड ऑन है, तो यहाँ पे इसको ऑफ कर देंगे। देखो अब तो ऑन है यहाँ पे, तो हम जैसे ही नोटपैड पे जाएंगे तो हम कुछ भी टाइपिंग करेंगे, जैसे अब तो वॉइस आ रही है, देखो हम कुछ भी टाइप कर रहे हैं और हम भी इसको बंद कर देंगे यहाँ से। तो अब टाइप करके देखो, तो ये इस चीज में काम करता है। तो यहाँ से इसको ऑफ कर देंगे। अगर यहाँ से ऑफ है, आपको ऑन करना है, जैसे आपकी टाइपिंग में वॉइस नहीं आ रही, आ नहीं रही ना, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से यहीं पे जैसे सेम मैंने बताया जहाँ से, तो यहीं पे हम कीबोर्ड फीडबैक पे जाएंगे और यहाँ पे ऑन कर लेंगे इसको। अगर आपको साउंड चाहिए, अगर आपको साउंड ऑफ करना है तो यहाँ से ऑफ कर लेंगे। तो अब आप देख सकते कुछ भी टाइपिंग कर रहे हैं, अब साउंड नहीं आ रही। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आज की वीडियो में आपने सीखा ये सब कीबोर्ड साउंड्स बंद कैसे करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा हो वीडियो तो हमारी वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद दोस्तों।